GMC ताहो 2008। इस गाड़ी में मसला है, इसका ना कम्युनिकेशन हो रहा है और ना कस्टमर का कंप्लेंट है और ना क्लस्टर के अंदर लाइट आ रहा है ट्रांसमिशन का, और गाड़ी क्रैंक भी नहीं हो रहा है और स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं गाड़ी के अंदर ये मसला है। इग्निशन स्विच ऑन होता है लेकिन क्लस्टर के अंदर रीडिंग नहीं आ रहा है, P&D का लाइट भी नहीं आ रहा है और क्रैंक भी नहीं हो रहा है। तो क्रैंक भी नहीं हो रहा है, अभी इसको चेक करते हैं और स्कैनर के ज़रिए। तो मैंने इसको चेक किया, कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है, किसी भी ECU के साथ कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है। तो इसको देखते हैं कि किधर मसला आता है। तो कोई क्रैंक नहीं हो रहा है, इंजन क्रैंक नहीं हो रहा है। आज मैं बताऊंगा इसका कॉमन फॉल्ट कहाँ पे आता है और इसको आपने कैसे डायग्नोस करना है। तो ये TCM भी कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है, इंजन ECU भी कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है, बॉडी भी कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है। इसका ब्लूटूथ भी ऑन है। तो सबसे पहले गाड़ी को जैकअप करते हैं, ऊपर करके नीचे से वायरिंग चेक करते हैं। कोई भी ECU कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है। कोई भी इशू, सबको चेक किया, किधर भी कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है। अभी गाड़ी को ऊपर करते हैं और बताएंगे कि इसके कॉमन फॉल्ट कहाँ पे आते हैं और कैसे इसको रिपेयर करेंगे। तो गाड़ी को अभी जैक लगाते हैं, फॉल्ट ट्रेस कर दिया, गाड़ी सही हो गया। और अभी फॉल्ट आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। नीचे फॉल्ट था लेकिन मैंने फॉल्ट आप लोगों के साथ शेयर करना है। जो जहाँ पे फॉल्ट था गाड़ी बिल्कुल सही हो गया है। ये ज़्यादातर प्रॉब्लम GMC में आता है। इसको कैसा रिपेयर किया, सबसे पहले उसमें जो जैक लगाया था मसला कहाँ पे था, इसका जो ABS कंट्रोल मॉड्यूल है ये शॉर्ट था। किन हाई किन लो के सिग्नल वहाँ पे डिस्टर्ब हो रहे थे या बिल्कुल शॉर्ट होते। ये इसका ABS कंट्रोल मॉड्यूल है, ड्राइवर साइड के नीचे। इसको मैंने डिस्कनेक्ट किया, तो जैसे इसको डिस्कनेक्ट किया सिस्टम पूरा सही हो गया, सब सिस्टम ने काम चालू कर दिया, क्लस्टर भी ऑन हो गया, गाड़ी स्टार्ट भी हो गया और AC भी सही हो गया। तो इसमें यही मसला था, ABS शॉर्ट था। कभी कभी ये गाड़ियों में GMC में ज़्यादातर जो मसला है इसी से आता है, या तो इसके शाफ्ट के ऊपर वायरिंग गिर जाता है, वहाँ शॉर्ट होता है, और या ABS। लेकिन ज़्यादातर जो मैंने देखा है यहाँ पे ये ABS शॉर्ट होता है और ये गाड़ी में ये मसला बिल्कुल कॉमन मसला है। तो अभी स्कैनर लगाया, स्कैनर से अभी ये बिल्कुल डायग्नोस हो रहा है। पहले कोई भी DCM, ECM, TCM कोई भी कम्युनिकेशन नहीं हो रहा था, अभी सब कम्युनिकेशन हो रहा है।
तो इसमें बहुत सारे कोड आ रहा है। ये पहले से जो ABS का वायर डिस्कनेक्ट किया, कुछ इसके कोड है और कुछ पहले के हैं। तो इसमें ये मामूली मसला था। ABS शॉर्ट हो गया था। तो अभी सिर्फ इंजन में एक कोड रह गया, क्रैंक लारन का। तो स्पेशल फंक्शन में हम बाद में करेंगे।